दोस्तों, सर्दी के मौसम में खांसी एक आम बात होती है। तो खांसी होती है तो अक्सर हम कफ सिरप लेते हैं। लेकिन बहुत से पेशेंटों को कफ सिरप लेने से ऐतराज़ होता है, क्योंकि जब भी वो कफ सिरप लेते हैं तो उन्हें वॉमिट आती है या फिर उनसे घृणा करते हैं। तो ऐसे पेशेंटों के लिए मैं बताने वाला हूँ, डाबर की एक लौंगादी आती है। उसकी आप 2 गोली सुबह और 2 गोली शाम को चूस कर लें या फिर चबा कर लें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको खांसी से बहुत जल्द छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, ऐसी इन्फॉर्मेटिव या फिर दवाओं से जुड़ी जानकारियाँ लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।